हाय दोस्तों, आज हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं ड्रिलिंग, हाइड्रोलिक ड्रिलिंग। देखिए, आप देख सकते हैं कि ये ड्रिल 29 mm का है और जॉब की लेंथ 70 mm है। और ये किस तरह से ड्रिलिंग कर रहा है। ये ऑयल का हाइड्रोलिक प्रेशर है। इसको कूलेंट की मोटर लगाई गई है। कूलेंट के जरिए से कूलिंग करता है और ड्रिलिंग होता है। वीडियो को एंड तक देखिए। ड्रिल को शार्पनेस भी अच्छा होना चाहिए तो ड्रिलिंग अच्छा होता है। देखिए किस तरह से ड्रिलिंग हो रहा है। ये हाइड्रोलिक प्रेशर के साथ होता है और इसका फीड और स्पीड दोनों मैच करना पड़ता है, तब जाकर ड्रिलिंग अच्छी तरह से होता है। और ये अच्छी तरह से कंटिन्यूस ड्रिलिंग हो रहा है। तार अच्छी तरह से निकल रही है। इसमें 3 चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एक तो फीड है और स्पीड है, मशीन का स्पीड है और हाइड्रोलिक का फीड है, और ड्रिल की धार है। धार अगर अच्छी होगी, शार्पनेस अच्छा होगा तो ड्रिलिंग अच्छी तरह से होगा। ये हाइड्रोलिक ड्रिलिंग सेट ये जो है ऑपरेटर को कंफर्टेबल है, क्योंकि ड्रिलिंग करते समय बहुत तकलीफ़ होती है। इसलिए ये हाइड्रोलिक प्रेशर का ड्रिलिंग सेटअप बनाया गया है। आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी के साथ ड्रिलिंग होता है। अब ये ड्रिल ख़त्म हो चुका है। ये देखिए आप देख सकते हैं कि कितना सुपरफिशियल ड्रिलिंग आया है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।